अरे वाह, ये देखो बहुत सारी मछलियाँ हैं, मैं इन्हें पकड़ लेती हूँ और बहुत इसको बनाऊंगी ले चल के। ये मैं बबलू को दिखाऊंगी, बबलू खुश हो जाएगा। बबलू कहाँ हो? ये देखो मैं तुम्हारे लिए मछलियाँ, ये पकड़ो इसे। ये तो टीना की आवाज है। ओ ये तो मछलियाँ लेके आई है। अब देखो मैं इन्हें फ्राई करूंगा और मस्त टेस्टी टेस्टी इसको खाऊंगा। बबलू चलो हम इन्हें बनाएंगे, आग पे भूनेंगे इसको। हाँ टीना, लेकिन इससे पहले कोई मेरी वीडियो को लाइक नहीं कर रहा, सब्सक्राइब नहीं कर रहा। सबसे पहले हम मछलियों को धुल लेते हैं अच्छे से वॉश करके, अब आग जलाते लेते हैं। इससे पहले कोई हमारी वीडियो को प्लीज लाइक कर देना और इसे अच्छे से मस्त फ्राई करके हम गाना सुनते हुए टेस्टी टेस्टी मछली को